They've been trained in such a way from a childhood. Our childhood never ever fall into the water. चांदखाली ये फॉरेस्ट डिपार्टमेंट का कैंप है। और इसमें टूरिस्ट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के कहाँ सजने खाली सुधरना खाली दो बाकी एंड नेती धोपानी बहुत दूर है यहाँ पे। बुलबुल जाएगा नहीं बुलबुल होने से बाद में ये बंद हो गया। अच्छा, ठीक है। और बुड़िड्डाब्री झींगे खाली ठीक है ये टूरिस्ट स्पॉट है। हाँ टूरिस्ट स्पॉट है। डॉल्फिन इरावती डॉल्फिन का बहुत सारी स्पीसीज होता है। यहाँ पे जो मिलता है ना वो इरावती डॉल्फिन है।
ভাই কোথায় না আমি সব কাদা কাকা ঘরে দিতে হবে